ରାୟगड़ा ब्लॉक कोतापेटा ग्राम पंचायत तोटा साहिर नाबालिका झीर मरशरीर रेल धारण ठाब किंतु मृत्यु कारण एपर्यंत अस्पष्ट रही। सूचना अनुसार कोतापेटा ग्राम पंचायत तोटा साहिर माझी राजू नाबालिका झील साब्या बयस प्राय 15 वर्ष ट्रेन धक्का मृत्युवरण करथिबा मिलुछि। कोटापेटा मृत साब्या पड़ोशी माने मृत्यु कारण विषय नहीं पृथक पृथक मंतव्य प्रदान करुथिबा देखिबाकु मिलिछि। मृत साब्या घर कोतापेटा ग्रामर तोटासाही किंतु साब्या मृत्युवरण करिसेंती कोतापेटा ग्रामरू प्राय 3 किलोमीटर दूर रे थिबा रेल धारणारे। मृत साब्या मर शरीर रेल धारणा मझिरे पाइथिबारु मृत साब्या रेल धारणा पार करुथिबा बेले सही समय एक ट्रेन आसुथिबारु देखि से रेलपथ पार हेबा पई दौड़िथिले किंतु तांकर गोटिए चप्पल खसी पड़िथिला। जेतेबेले से चप्पल आनिबाकू जाउथिले सेतेबेले तांकू एक ट्रेन धक्का देइथिला एवं से घटना स्थल रे प्राण हराइथिले। रेलवे पुलिस एक मामला रुजु करिछि। घटनास्थल को चांदिली थाना पुलिस अधिकारी पहुंची मर शरीर को जबत करने सहित शव व्यवच्छेद निमंते जिला मुख्य चिकित्सालय को स्थानांतरित करथिबा जणा पड़िछि। रायगड़ारू आशुतोष कुमार पटनायक रिपोर्ट संघर्ष टीवी।